स्टिक एडवेंचर्स में आपका स्वागत है दोस्तों। रूममेट एक बिस्तर पर फिर से अलार्म पर रविवार है। रूममेट एक आधा जागा हुआ, बस 5 मिनट। रूममेट दो गुस्से में अंदर आता है, भाई तुम्हारी अलार्म 1 2 3 बज चुकी है। रूममेट एक नींद में ठीक कर रहा था। रूममेट एक बिस्तर से उछलते हुए, बिखरे बाल, देर हो गई। क्लास, ऑफिस मिस। रूममेट दो, तू तो अलार्म का बॉस है पर टाइम का लूजर है। रूममेट एक टूटे हुए अलार्म को देखते हुए, अगली बार डिजिटल अलार्म और बैकअप का सेटअप। रूममेट दो हंसते हुए, हाँ, अलार्म को थोड़ी प्यार से ट्रीट कर। स्टिक एडवेंचर्स देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।